90 के दशक के दिग्गज सिंगर अभिजीत भट्टाचार्य के गाने भला किसने नहीं सुने। अभिजीत ने अपनी आवाज़ में कई सुपरहिट गाने बॉलीवुड इंडस्ट्री को दिए हैं। अभिजीत आज अपना जन्मदिन मना रहे हैं। उनका जन्म 30 अक्टूबर 1958 को कानपुर में हुआ था। उनके पिता बंगाली बिजनेसमैन थे और उनकी मां कानपुर के रहने वाली थी। सिंगर ने कानपुर से ग्रेजुएशन करने के बाद 1981 में मुंबई आकर अपना सपना पूरा करने की ठानी। अभिजीत ने बागी फिल्म के गाने से अपना करियर की शुरुआत की। एक वक्त ऐसा भी आया जब सिंगर ने शाहरुख के लिए गाना गाया। उनकी आवाज़ के साथ शाहरुख की फिल्म के गाने हिट होते चले गए, जिसके बाद अभिजीत शाहरुख की आवाज़ बन गए। डायरेक्टर जब भी शाहरुख खान के साथ किस फिल्म में काम करते हैं, वो फिल्म में उनके गाने के लिए हमेशा अभिजीत भट्टाचार्य को ही चुनते थे। हालांकि बाद में ये जोड़ी एक विवाद के चलते टूट गई थी। ऐसे ही कुछ और यूजफुल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल महानगर मेल न्यूज को और अपने दोस्तों से इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। लाइक जरूर करें और साथ ही प्रेस करें बेल आइकॉन ताकि आपको मिल सके हमारे हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन।